तो गाइस अभी हमने कुछ समय पहले बताया था आपको खांसी के लिए कुछ 5 बेस्ट एंटीबायोटिक। तो ये इसका सेकंड चैप्टर है। पहला आ जाता है इसमें रॉक्सीथ्रोमाइसिन। रॉक्सीथ्रोमाइसिन भी माइक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स का यूज किया जाता है। ये भी उसी में आता है। टॉन्सिलाइटिस गले की इन्फेक्शन के लिए इसका यूज किया जाता है। जब एजिथ्रोमाइसिन काम ना करे तो रॉक्सीथ्रोमाइसिन का यूज किया जा सकता है। दूसरा आ जाता है आपका डॉक्सीसाइक्लिन। ये टेट्रासाइक्लिन के ग्रुप के साथ देखने को मिल जाता है। निमोनिया, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, यूटीआई, आरटीआई, डायरिया कंडीशन में बेस्ट यूज होता है। तीसरा आ जाता है आपका डेमिसोसाइक्लिन। ये भी टेट्रासाइक्लिन के साथ देखने को मिल जाता है और एक से ज्यादा इफेक्टिव होता है। मतलब जो डॉक्सीसाइक्लिन से भी ज्यादा इफेक्टिव ये देखने को मिल जाता है। निमोनिया, आरटीआई इन्फेक्शन की कंडीशनों में इसका यूज किया जा सकता है। चौथा आ जाता है सिफाक्लोर। सिफाक्लोर बहुत ही तगड़ा है। निमोनिया की कंडीशन में, ब्रोनोकाइटिस के लिए भी इसका यूज किया जाता है। स्किन इन्फेक्शन के लिए भी इसका आप यूज कर सकते हैं। पांचवा एंड लास्ट आता है सिफिक्सिम टैबलेट, जो थर्ड जनरेशन का सेफेलोस्पूरिन के साथ देखने को मिल जाता है। निमोनिया की, निमोनाइटिस के लिए एंड लंग्स इन्फेक्शन के लिए एंड यूटीआई इन्फेक्शन के लिए काफी ज्यादा बढ़िया से काम करता है।